हमारी मसाला चाय रेडी है। इतनी टेस्टी लगती है सच में ये, इसकी महक भी बहुत अच्छी है। तो आप इस चाय को ज़रूर ट्राई करिएगा, आपको सच में बहुत पसंद आएगी, बहुत बहुत बहुत। और आपको जुकाम खांसी से बचा के रखेगी और आपके अंदर गर्मी रखेगी, जिससे कि आप बीमार नहीं पड़ेंगे। वीडियो को पूरा देखिए। और इस चाय का टुडे आई एम शेयरिंग मसाला चाय रेसिपी। जब किसी ढाबे पे हम चाय पी के आते हैं तो हमारा बहुत मन करते है काश घर में ऐसी चाय बन पाती और हमें वही ढाबे वाला फील आ पाता। तो कोई बात नहीं, हम आज घर में बनाएंगे। और सर्दियों में जुकाम खांसी बहुत हो रहा है, तो इस सब के लिए चाय आपके लिए वरदान साबित हो सकती है। आपका जुकाम खांसी प्रिवेंट करेगी और आपको एक अच्छा सा टेस्ट देगी, आपके मूड को भी अच्छा करेगी। तो स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल हमको चाहिए लौंग, काली मिर्च, इलायची एंड दालचीनी, अदरक। ये मैंने भी कम चाय बनानी है, 3-4 कप चाय ही बनानी है, इसके लिए मैंने सब चीज़ें कम ली हैं। अगर आपको ज़्यादा चाय बनानी है, 8-10 कप बनानी है, तो चीज़ों की मात्रा बढ़ा भी सकते हैं, टोटली अप टू यू। तो अभी हम इन चारों चीज़ों को अच्छे से अपनी बाहुबल का इस्तेमाल करके पीस लेंगे, कूट लेंगे। जैसे भी आपको करना उसका हम फाइन पाउडर बनाएंगे, फिर मैं आपको दिखाती हूँ। अब हम मैंने इन चारों चीज़ों को इसमें खल कुटने में डाल दिया है, आप क्या इसको जो भी बोलते हो सॉरी। अब हम इनको अच्छे से कूट लेंगे, जितना बचपन से खाना खाया ना पूरी ताकत इसमें लगानी है और इसको कूट के एक फाइन पाउडर के रूप में आपको इसको ट्रांसफॉर्म करना है। तो चलिए देखते हैं। अब ये कुछ ऐसा हो गया है, मैं भी इसको इतना ही पीस पाई हूँ, मतलब बहुत ज़्यादा पाउडर फॉर्म में नहीं आ पाया है, बट स्टिल की हाँ ठीक है। अब हम आगे का प्रोसीजर स्टार्ट करते हैं। अब मैं इस कप की नाप से 2 कप पानी लूंगी। इट्स इनफ। फ्लेम इज ऑन। अब हमें तुरंत उस मसाले को चाय में नहीं डालना है, पानी में नहीं डालना है, सॉरी, बिकॉज कि हम तुरंत डाल देंगे तो ज़्यादा अच्छा इफेक्ट नहीं आएगा, टेस्ट अच्छा नहीं आएगा। तो जब थोड़ा सा पानी गर्म हो जाए या फिर खौलने लग जाए, उसके बाद ही हम उस कूटे हुए मसाले को इसमें डालेंगे। अब ये पानी गर्म हो चुका है, इसमें बबल्स आने लग गए हैं, तो ये मतलब ठीक ठाक गर्म हो गया है। तो हम अपना ये कूटा हुआ मसाला इसमें हम डाल देंगे। तब जब तक कि ये इसमें पक रहा है आराम से, हम अपनी अदरक को चकनाचूर कर देते हैं। अब तुम्हारी बारी पिटने की। तब तक इसमें देखिए कितना अच्छा सा बॉयल आ रहा है, आराम से सारा इसका जो एक्सट्रैक्ट है इसमें मिक्स हो जाएगा। तब तक हम अपनी अदरक को कूट लेते हैं। उसके बाद हमारी अदरक कूट पीट के तैयार हो चुकी है एंड इसको हम इसमें डाल देते हैं। तुम भी चली जाओ। अब इन सबको आपस में मिलने देते हैं और 5 मिनट के लिए ऐसे छोड़ देते हैं, ताकि इन सब का जो फ्लेवर है, टेस्ट है, सब इसमें आराम से आ जाएगा। उसके बाद हम इसमें चाय पत्ती वगैरह डालेंगे। इसमें जो भी चीज़ें मैंने डाली हुई हैं, सीरियसली वो आपके जुकाम खांसी के लिए बहुत ज़्यादा अच्छी हैं, प्रिवेंट करेंगी, आपके कफ को बाहर निकालेंगी और आपके शरीर में गर्मी पैदा करेंगी, जिससे कि आप जुकाम खांसी से बच सकते हैं। दालचीनी बहुत अच्छी होती है। उसके अलावा इसमें काली मिर्च है, आपको गला साफ़ करेगी, लौंग है सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा मतलब अच्छी हैं जुकाम के लिए। ये कितना अच्छे से खौल रहा है, आपस में मिल रहा है। अब हम इसमें डालेंगे चाय पत्ती। ओके, तो मैं अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग, मुझे बहुत ज़्यादा ब्लैक टाइप की चाय अच्छी नहीं लगती है, तो मैं 1 चम्मच चाय पत्ती डाल ली हूँ। आपका हिसाब और आपका अनुमान कुछ और भी हो सकता है, तो उसके हिसाब से आप देख लीजिएगा। हम फ्लेम को थोड़ा सा लो कर देते हैं तब तक के लिए। आप लोग भी सोच रहे हो
तो आप सोच रहे होंगे कि कितना मैं बेसिक चीज़ें आपको बता रही हूँ, बट बहुत अच्छी चाय बनती है, इसलिए मुझको लगा कि मुझे शेयर करना चाहिए आप लोगों के साथ में। हो सकता है आपको पता हो और नहीं पता है तो। देन अब हम डालेंगे इसमें चीनी। चीनी हर किसी का अपना अपना टेस्ट होता है, उसके हिसाब से लोग डालते हैं। मैं अपने टेस्ट के हिसाब से इसमें चीनी डाल रही हूँ। फाइनली ये ऐसा हो गया है, इसको हम सब अगल बगल का पोंछ के इकट्ठे कर देंगे एक जगह पे। बिलीव मी, इसकी इतनी अच्छी महक आ रही है ना, लगता है मैं इसको ऐसे ही पी लूँ, पर नहीं। अभी इसमें हमको दूध डालना है। दूध अपने आप स्वाद के अकॉर्डिंग, अपने हिसाब के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं, तभी आपको डालना है। मैं अपने हिसाब से डाल देती हूँ, फिर देखते हैं। बिकॉज ऑफ स्टीम आपको दिख नहीं रहा होगा। और हमारी मसाला चाय बनके रेडी हो चुकी है ऑलमोस्ट। इसमें अच्छा सा एक खौल आ गया है, अच्छे से पक गई है। इसकी स्मेल पूरे घर में महक फैला रही है। तो हम इसको छानेंगे और इसको पियेंगे। और आप भी इसको ज़रूर से ज़रूर ट्राई करिए। सच बता रही हूँ, ठंडियों में तो ये चाय आपके लिए बिल्कुल रामबाण साबित होगी। और गर्मियों में मत पीजिएगा, पी सकते हैं, आपकी चॉइस है। एंड सीरियसली बहुत टेस्टी बनती है, बहुत अच्छी लगती है। आपको खांसी जुकाम से भी बचा के रखेगी। तो आई होप कि आपको मेरी ये रेसिपी, चाय रेसिपी अच्छी लगी होगी। तो अब हम इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं और बस चाय को छानते हैं और चाय का मज़ा लेते हैं। और आप भी मज़ा लीजिए।